तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम सीखेंगे दोस्तों आपका मोबाइल छोटा हो या फिर जो है आपका बड़े वाला मोबाइल हो। इस पे दोस्तों ज्यादातर ये प्रॉब्लम होता है, आपको जो है स्पीकर का प्रॉब्लम होता है और जो है दोस्तों चार्जर पिन का प्रॉब्लम होता है। तो ये दोनों प्रॉब्लम की आज जो है हम बहुत ही इजी सॉल्यूशन लेके आए हैं। आप जो है बहुत ही ये छोटा मोटा जो प्रॉब्लम है आप घर बैठे ठीक इसको करा सकते हो बहुत ही आसानी से। जैसे कि दोस्तों एक मोबाइल फोन है, इस मोबाइल पर हम जेब में रखते हैं, कभी जो है किसी गंदगी में रख देते हैं, तो ऐसे में दोस्तों गंदगी यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर जो कि छेद है यहाँ पर जो है गंदगी जैसे ही आ जाते हैं तो ये जो है दोस्तों स्पीकर पॉइंट है। यहाँ पर इस आवाज जो भी मोबाइल से हम गाना वगैरह सुनते हैं वो आवाज जो है इस तरफ से आता है। ये जो है दोस्तों चार्जिंग पिन है। तो किसी भी तरह के कोई गंदगी जाता है अंदर तो वो जो है बस बैठ जाता है। जैसे कि यहाँ पर किसी भी धूल मिट्टी वगैरह कोई भी गंदगी यहाँ पर आ जाता है तो चार्जिंग पिन में जो है दोस्तों कई बार ये होता है, चार्जर पिन हम डाटा केबल को इंसर्ट करते हैं, देखते हैं तो चार्जर शो ही नहीं होता है, चार्जर बढ़ती नहीं है, चार्जर शो होता है। इस तरह से काफी प्रॉब्लम होता है। तो वो आप जो है घर बैठे साफ करके जो है आप एक बार ट्राई कर सकते हो तो काफी जो है सॉल्व भी हो जाता है प्रॉब्लम। उसके बाद दोस्तों ये गंदगी स्पीकर की जो है तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये जो है स्पीकर का जो कि छेद है, इस पे जो है किसी भी तरह की कोई गंदगी आ जाए तो स्पीकर में फटाफट सा आवाज आएगा या फिर जो है आवाज बिल्कुल बहुत ही कम आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आप जो है बहुत ही आसानी से आप जो है एक ब्रश से जो है इसको साफ कर सकते हो, या फिर जो है आपको दूसरा स्टेप आपका ये थिनर होता है। ये थिनर अगर आप कहीं मिलता है तो बहुत ही अच्छा है। जैसे दोस्तों यहाँ पर हम इस तरह से ब्रश पर थोड़ा सा मार लेंगे, यहाँ पर जो है मैं हल्का सा ब्रश पर मार लिया। इसके बाद दोस्तों ये अपने आप यहाँ पर इस तरह से जो है आपको ये करना होता है आपके ब्रश से। ये नया ब्रश आपको नहीं खरीदना होता है, आपके यूज वाला ही ब्रश जो है आपके काम में आ जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दबा के जो है आपसे 1 से 2 मिनट आप चार्जर पिन को भी साफ कर सकते हो। आपका स्पीकर में प्रॉब्लम है तो आप जो है स्पीकर का भी साफ कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो है दोस्तों आपका स्पीकर पहले से बहुत ही लाख गुना अच्छा हो जाता है। अगर आपका स्पीकर फटाफटा सा आवाज आता है तो भी सही हो जाता है, स्पीकर में आवाज बहुत ही कम देता है तो भी सही हो जाता है। इस तरह से आपको दोस्तों 1 से 1.5 मिनट आपको 2 मिनट लगातार इस तरह से रगड़ना है, जो कि यहाँ का अंदर का जितने भी डस्ट है वो निकल जाए। ये जो है दोस्तों ल्यूकेट है, ये ल्यूकेट जो है दोस्तों कुछ देर में ही सूख जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कुछ देर में सूख जाएगा। तो हो सकता है जैसे आप ब्रूस करते हो उसके बाद आप गाना बजाते हो तो आपका जो है पहले से ही आवाज कम हो गया होगा, तो आपको घबराने की कोई भी बात नहीं है। आप जो है थोड़ी देर में जब तक ये सूख जाएगा, जैसे कि मेरा हाथ देख सकते हो अभी सूख गया है, जब तक ये सूख जाएगा उसके बाद आप गाना बजाएंगे तो आपका आवाज जो है बिल्कुल पहले से बहुत ज्यादा क्लियर आवाज आपको देखने को मिलेगा। इस तरह से सेम प्रॉब्लम चार्जर में भी होता है। चार्जर भी इस तरह से जो है आप साफ सुथरा करके जो आप चार्ज कर सकते हो। काफी जो कि प्रॉब्लम मेरे पास आता है ये प्रॉब्लम ऐसे ही सोल्यूशन हो जाता है, इस तरह से ही सोल्यूशन करके मैं दे देता हूँ। तो आई होप दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी वीडियो लेके, तब तक के लिए बाय। दोस्तों वीडियो में कोई भी कमेंट हो सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं जहां तक होगा आप लोगों को रिप्लाई करके जरूर से जरूर